Hello everyone, welcome back to my channel. In this video we will talk about the class 7th annual examination of science. So let's begin. So section A hai hame given. So first bullet, the time measured by a quartz clock is less accurate than that by the clocks available earlier. So false. The pulse of a normal healthy adult at rest beats about 12 times in 60 seconds. So false. Now second. So motion of objects can be presented in a pictorial form by their distance-time graph. So true. The tooth decay is caused by the presence of base. False. Both acid and bases change color of our indicators. So false. Litmus is obtained from the fungus. So false. Now fifth bola hai. Most of the pulses are obtained from leguminous. So leguminous. And dash is a parasitic plant. So cuscuta. Okay. Now next. Sixth bola, dash image formed by a dash mirror is erect, virtual and smaller in the size than the object. So convex. Okay. So convex आ गया. Now dash light composed by 7 color. So यहाँ पे हमारा आएगा white. Okay. Now next बोला है the saliva change dash into the dash. So यहाँ पे हमारा आएगा starch. The saliva change starts into a sugar. Into sugar. Okay. Now next हमें पूछा गया है ninth question, how is the factory waste neutralized? So the waste of a many factories contain acids. If they are allowed to flow into the water body, the acid can kill fishes and other organisms. The factory wastes are therefore neutralized by the adding basic substances. Now, 10th question. In the desert plant, the leaf becomes scale or spine-like. Why? So, in the desert, there is a scarcity of water, so in order to adapt to water scarce areas, desert plants have their leaves reduced to spine. Spine reduce water loss by the transpiration significantly by reducing the surface area of leaves. Thus, they help in the conserving waters. Now, हमें बोला है 11th में write the name of two substances formed by after completing digestion of food. So, first फैटी एसिड, ये फर्स्ट फैटी एसिड्स हो गए एंड सेकंड हमारा हो गया ग्लेशियर. ओके. नाउ हमारा जो 12th क्वेश्चन है वो है व्हाट इज मेंट बाय द रियल इमेज. सो इन ऑप्टिक्स अ रियल इमेज इज एन इमेज व्हिच इज लोकेटेड इन द प्लेन ऑफ कन्वर्जेंस फॉर द लाइट रेज दैट ऑरिजिनेट फ्रॉम अ गिवन ऑब्जेक्ट. इफ अ स्क्रीन इज प्लेस्ड इन द प्लेन ऑफ अ रियल इमेज, द इमेज विल जनरली बिकम विजुअल ऑन द स्क्रीन. नाउ इसके और में हमें बोला गिव एन सिचुएशन वेयर द वर्चुअल इमेज इज फॉर्म्ड. सो द एंड प्रोडक्ट ऑफ अ फैट डाइजेशन. सो ये जो ये वाला है हमारा, ये हमारा आंसर हमारा ये है 11th का आंसर है जो था हमारा फैटी एसिड और ग्लेशियर्स. नाउ जो अभी हमने देखा था जो 12th का और में गिवन था, गिव एनी वन सिचुएशन वेयर वर्चुअल इमेज इज फॉर्म्ड. सो ये है व्हेन सम ऑब्जेक्ट इज प्लेस्ड वेरी क्लोज टू द कनकेव मिरर, वी डोंट गेट एनी इमेज ऑन द वाइट स्क्रीन प्लेस्ड बिहाइंड द मिरर. सच इमेज इज कॉल्ड एज वर्चुअल इमेज. ओके. नाउ ये हमारा हो गया. सो नाउ अब बात करते हैं हमारे सेक्शन बी की. सो सेक्शन बी में बोला है हाउ इज द ऑटोट्रॉपिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन इज डिफरेंट फ्रॉम द हेटरोट्रॉपिक मोड. नाउ सो ऑटोट्रॉप्स आर ऑर्गेनिज्म दैट प्रिपेयर देयर ओन फूड थ्रू द प्रोसेस ऑफ फोटोसिंथेसिस, वेयर एज हेटरोट्रॉप्स आर ऑर्गेनिज्म दैट कैन नॉट प्रिपेयर देयर ओन फूड एंड डिपेंड अपॉन ऑटोट्रॉप्स फॉर द न्यूट्रिशन. सो नाउ द थर्ड क्वेश्चन इज व्हाट इज सूडोफोरिया, व्हाट इज द इंपॉर्टेंस ऑफ फूड वैक्यूल्स इन द अमोइबा. Now, the pseudopodia are the temporary projections of the cytoplasm of the cell. Pseudopodia are used for the lumination and feeding in the amoeba and white blood cell. The activation of the polymerization of the acetin filaments force the membrane to extend and form pseudopodia. Now, for
फोर्थ क्वेश्चन बोला हमें प्लांट कैन नॉट ऑब्जर्व द गैशियस नाइट्रोजन प्रेजेंट इन द एयर देन हाउ आर प्लांट एबल टू यूज दिस नाइट्रोजन. सो नाइट्रोजन इज प्रेजेंट इन एब्यूडेंस इन गैशियस फॉर्म इन द एयर. हाउ एवर प्लांट कैन नॉट ऑब्जर्व नाइट्रोजन इन दिस फॉर्म. एलिमेंटल नाइट्रोजन इज कन्वर्टेड इन टू ऑक्साइड ऑफ नाइट्रोजन बाय बैक्टीरिया लाइक राइबोसोम विच कैन देन बी यूज बाय द प्लांट्स. हाउ डज अ पिचर प्लांट ट्रैप एन इंसेक्ट. Its leaves are transformed into pitcher-like basket with a leaf that serves as a lid. The pitcher plant blossoms are brightly colored and have a pleasant scent that attract insects. The lid means leaf falls on shut and the exit as soon as an insect enters any of these pitchers. Now, fifth mein first bola hai, write two example of an non-uniform motion. So example of non-uniform motion are running horse, movement of an aeroplane in cloud and landing, the collision of two vehicles. So आपकी मर्जी, आपको इसे भी दो करने हैं, because दो लिखने हैं, okay? Now second बोला है, a rabbit is running with a constant speed of 3 meters per second. Find out the distance covered by the rabbit in a 10 seconds. सो हमें क्वेश्चन में बोला है एक रैबिट है जो अपनी कांस्टेंट स्पीड से रन कर रहा है 3 meters per second square. सो हमें स्पीड जो है वो है गिवन जो कि है 3 meters per second. एक मिनट. ओके सो रैबिट की स्पीड हमें दी है 3 meters per second. अब हमें फाइंड करना है डिस्टेंस. द डिस्टेंस वी हैव टू फाइंड. सो वी हैव टू फाइंड द डिस्टेंस. ओके सो डिस्टेंस कवर्ड बाई दी इन 10 सेकेंड. इन 10 सेकेंड में, 10 सेकेंड में उसने कितना डिस्टेंस कवर्ड करा हमें ये फाइंड आउट करना है. सो अगर हमें पता हो जो हमारा स्पीड का फॉर्मूला होता है वो क्या होता है. सो स्पीड का फॉर्मूला होता है डिस्टेंस अपॉन में टाइम. ओके सो हमें गिवन है. सो नाउ इक्वल स्पीड इक्वल्स में डिस्टेंस अपॉन में टाइम गिवन है हमें. नाउ सो स्पीड हमें कितनी गिवन है 3 इक्वल्स टू में डिस्टेंस हमें करना है फाइंड अपॉन में टाइम. सो अगर हम देखें सो हम अगर हम ऐसे भी कर सकते हैं. सो अगर हम देखें सो अब हम 10 को इधर भेजेंगे. नाउ लेट्स भेजते हैं. नाउ सो 10 को हम कैसे हमारा क्या बना था इधर बनी थी स्पीड 3 इज इक्वल टू में डिस्टेंस अपॉन में टाइम जो कि था 10. नाउ इसको हम इधर भेजेंगे इनटू में क्योंकि डिवाइड में. सो 3 इनटू में 10 इज इक्वल टू डिस्टेंस होगा है ना. नाउ 3 इनटू 10 इज 30. सो 30 इज द डिस्टेंस. बट आप 30 मीटर लिखना बिकॉज मीटर यूनिट बहुत इंपॉर्टेंट होती है. सो इसका आंसर हमारा हो जाएगा 30. सो इसका आंसर हो जाएगा हमारा क्या 30 मीटर. ओके नाउ सिक्स की बात करते हैं. तो सिक्स में हमें बोला गया है बोला यू हैव अ सैंपल ऑफ अ न्यूट्रल सॉल्यूशन यूजिंग रेड लिटमस एंड ब्लू लिटमस. हाउ विल यू शो द नेचर ऑफ दिस सॉल्यूशन. सो इसका आंसर हमें पता चलेगा इफ द सॉल्यूशन इज अ न्यूट्रल द ब्लू लिटमस पेपर विल रिमेन ब्लू एंड द रेड लिटमस पेपर विल स्टे रेड. इफ द सॉल्यूशन इज बेसिक द ब्लू लिटमस पेपर विल रिमेन ब्लू एंड द रेड लिटमस पेपर विल टर्न इनटू ब्लू. नाउ और में गिवन है फर्स्ट व्हाट आर द सॉल्ट्स. हाँ तो ये याद रखना ये सॉल्ट की बात हो रही है साइंस वाले सॉल्ट. सो बोला है अ सॉल्ट इज अ सब्सटेंस फॉर्मड बाय द रिएक्शन ऑफ एन एसिड विद अ बेस. अ सॉल्ट हैज अ टू पेरेंट्स एन एसिड एंड द बेस. द नेम ऑफ अ सॉल्ट कंसिस्ट ऑफ टू पार्ट्स. द फर्स्ट पार्ट ऑफ द सॉल्ट नेम इज डिराइव्ड फ्रॉम द नेम ऑफ द बेसिस एंड द सेकेंड पार्ट ऑफ द सॉल्ट नेम इज डिराइव्ड फ्रॉम द नेम ऑफ एसिड. नाउ सेकेंड दिया हाउ इज द टैप वाटर डिफरेंट फ्रॉम द डिस्टिल्ड वाटर. So when water is distilled, it lacks minerals like calcium, magnesium and fluoride that are essential for the maintaining the balance diet. Distilled water through safe to drink devoids you of these minerals that can dehydrate you. It is not purest form of water while purified water is more ideal and healthier. Now seventh bola, in your class one of the classmates is trying to see a tube light through a bent pipe. Will he able to see the tube light and why or not? Now so we ki jagah hum kar sakte hai he. So he cannot see a candle flame through a bent hollow pipe because light travels in a straight line only and so it cannot travel through a bent pipe.
नाउ एट्थ का देखते हैं. फर्स्ट डिस्ट्री बाय द फॉलोइंग स्टेटमेंट. सो फर्स्ट सम प्लांट आर इंसेक्टिवोरस एंड सेकेंड है लीफ हैज स्मॉल पोर्स. सो द प्लांट ग्रो इन अ ह्यूमिड एरिया वेयर प्लेंटी ऑफ सनलाइट एंड मॉइस्चर इज फाउंड. दे आर फाउंड इन अ नाइट्रोजन डेफिशिएंट सॉइल. दैट इज व्हाई दे ट्रैप एंड डाइजेस्ट इंसेक्ट टू ऑब्जर्व न्यूट्रिशन. वीनस फ्लाइटैप पिक्चर प्लांट एंड कोबरा लीली आर सम ऑफ द इंसेक्टिवोरस प्लांट नेम्स. नाउ सेकेंड का देखते हैं. सो फर्स्ट ऑन द अपर एंड द लोअर पार्ट ऑफ द लीव्स देयर आर स्मॉल पोर्स और ओपनिंग नोन एज स्टोमाटा. सेकेंड स्टोमाटा आर सराउंडेड बाय द गार्ड सेल. दीज गार्ड सेल्स रेगुलेट द ओपनिंग एंड क्लोजिंग द स्टोमाटा. एंड थर्ड इज स्टोमाटा लीफ इन द एक्सचेंज ऑफ गैसेस. एंड फोर्थ इज द स्टोमाटा रेगुलेट द मूवमेंट ऑफ अ वाटर थ्रू द ट्रांसपिरेशन. नाउ बी बोला है राइट द नेम ऑफ एनी टू बेनिफिशियल फंगस. सो मशरूम एंड यीस्ट आर द टू एग्जाम्पल ऑफ यूजुअल फंगस. मैनी स्पीशीज ऑफ मशरूम्स आर एडिबल एंड आर एन इम्पोर्टेंट सोर्स ऑफ फूड. यीस्ट इज यूज इन द वेरियस फील्ड्स एंड सम स्पीशीज आर यूज टू मेक ब्रेड्स एंड चीज. नाउ नाइन्थ हमें बोला है डिस्क्राइब द डाइजेशन ऑफ अ फूड इन स्टोमाटा. सो ग्लैंड्स इन योर स्टोमच लाइनिंग मेक स्टोमक एसिड एंड एंजाइम दैट ब्रेक्स डाउन फूड. मस्कल्स ऑफ योर स्टोमक मिक्स द फूड विद दिस डाइजेस्टिव जूस. पेनक्रीज योर पेनक्रीज मेक अ डाइजेस्टिव जूस दैट हैज एंजाइम दैट ब्रेक डाउन कार्बोहाइड्रेट फैट्स एंड प्रोटीन. नाउ What is the need of putting a patient on a drip of glucose? And second is, what are ruminants? So, चलिए देखते हैं. So, first का answer है, first का, glucose. A glucose drip can be described as an intransigence dextrose solution given to person who is suffering from a lack of blood sugar and is a hydrated reason for the glucose drip administrations. A patient should be given a glucose drip when the patient is dehydrated. So, main answer is dehydrate. Okay? Now, second हमें बोला है, so what is ruminant? So ruminant is an herbivorous animal that has stomach with four compartments which are tasked with acquiring nutrients from the plant-based food by fermenting it prior to digestion. The four stomach compartment of ruminants are the following: rumen, reticulum, omasum and the abomasum. Now, tenth हमें दिया है rain falling in industrial areas can be acidic. Explain. Now, acid rain can be formed by natural causes such as volcanic eruptions. More commonly, however, acid rain is due to human activities, burning fossil fuels, manufacturing oil, refineries, electricity generation and vehicles all release sulfur and nitrogen oxide into the atmosphere. Now, 11th में बोला है हमें. First, how can you say that the surface of pond is like a plane mirror? Second, write any two uses of concave mirror. Or my answer give question hai, write any two uses of convex mirror. And second, a small circular disc is fixed on the tip end of the top and the seven rainbow color painted on it. In what condition the disc will appear white? So chaliye four charo ke answer dekhte hain. Now, so first का answer है the surface of a pond water will reflect light similar to a mirror. That's why we can say that the surface of pond is like a plane mirror. Okay. Now, second का answer है हम बताना है दो uses of the concave mirror. So it is used as a shaving mirror, it is used as a reflector in the torch, headlight of the automobile, etc. It is used as a shaving mirror and it is used as a reflector in torch, headlight and automobile, etc. Now ये तो थे हमारे पहले के. नाउ और के बाद हमें बोला गया है और के बाद हमें बताना है. अगर हम देखें तो कॉन्वेक्स मिरर आर यूज्ड इन द मैग्नीफिकेशन ऑफ ग्लासेस, सनग्लासेस एंड रियर व्यू मिरर इन अ व्हीकल, एटीएम्स एंड स्ट्रेस लाइट. सेकंड था जो और का वो था न्यूटन डिस्क इज अ सर्कुलर डिस्क पेंटेड विद द सेवन कलर ऑफ रेनबो करेक्ट सीक्वेंस इन विब ग्रो. व्हेन इट रोटेट फास्ट इट अपीयर्स वाइट इन कलर. ओके सी. सो सेक्शन सी में हमारा दिया है फर्स्ट मैच द टर्म्स ऑफ columns first and second. So
जल्दी से मैं टिक कर देती हूँ. सो फर्स्ट है चॉकलेट. सो चॉकलेट का टूथ डिके होगा, मतलब फर्स्ट. ओके नाउ सेकंड गॉल ब्लेडर. सो गॉल ब्लेडर का बाइल जूस होगा. नाउ रेक्टम. सो रेक्टम का वेस्ट प्रोडक्ट. लीवर. लीवर का रूमिनेंट. कर्ड. कट का टीथ. एंड मोलर का लार्जेस्ट ग्रैंड. ये एक्सेट्रा में दिया है, जरूरी नहीं है. नाउ इसके और में क्वेश्चन दिया है जो कि है री राइट द फॉलोइंग सेंटेंस बाय करेक्टिंग दैम. तो फर्स्ट बोला डाइजेस्टेड फूड रीच लार्ज इंटेस्टाइन फ्रॉम द स्मॉल इंटेस्टाइन. सो नहीं, यहाँ पे सिर्फ हमें लिखना है अनडाइजेस्टेड. यू और एन लगाना है, मीन्स यहाँ पर हमें यू एन अब ठीक बनेगा. अनडाइजेस्टेड फूड रीच लार्ज इंटेस्टाइन फ्रॉम द स्मॉल इंटेस्टाइन. सिर्फ यहाँ पे चेंज करना है, अन लगा देना है सिर्फ. ओके नाउ सेकेंड में बोला है टू मेक ओ आर एस डैश सॉल्ट. ओ आर एस कॉमा सॉल्ट एंड शुगर आर रिक्वायर्ड. सो यहाँ पे हमें वाटर भी रिक्वायर्ड करता है. सो यहाँ पे वाटर भी लिख देना है हमें. ओके सॉल्ट से पहले हमें यहाँ पे वाटर लिख देना है. ओके नाउ थर्ड का बोला है फार्मर इज नॉट बेनिफिटेड बाय द सिम्बोसिस बिटवीन द बैक्टीरिया एंड पल्सिस. गलत है. सो नॉट की जगह हमारा आएगा यहाँ पर. सो नॉट की जगह हमारा आएगा ऑल्सो. ओके ऑल्सो. नाउ बोला डाइजेस्टेड फूड इज अब्सॉर्ब्ड इन लार्ज इंटेस्टाइन. सो नहीं, यहाँ पर आ जाएगा लार्ज की जगह स्मॉल इंटेस्टाइन. ओके नाउ बोला द मोड ऑफ न्यूट्रिएंट्स इन गोट इज ऑटोट्रॉप. सो नहीं, ऑटोट्रॉपिक की जगह यहाँ आ जाएगा हेटरोटॉपिक. ओके हेटरोटॉपिक. और द की जगह सिर्फ मोड ऑफ न्यूट्रिएंट्स इज द गॉट इज हेटरोटॉपिक. द बाय द एज ऑफ डैश ईयर मेक मिल्क फॉल ऑफ. सो मिल्क फॉल की जगह आएगा टीथ एंड 12 की जगह आएगा 8. ओके नाउ 13th क्वेश्चन. सो पैरा दिया है 13th में. सो बोला धीरेस्ट क्लोज हिज आइज वाई लुकिंग टूवर्ड द ब्राइट सनशाइन. आफ्टर द सम टाइम ही कवर्ड द आइज विद हिज पाम स्टिल कीपिंग देम क्लोज. सो फर्स्ट द आईलेड्स आर. सो द आईलेड्स आर ओपेक. नाउ सेकेंड द ऑब्जेक्ट विच गिव आउट देयर ओन लाइट्स आर ल्यूमिनस. टू सी थिंग्स वी नीड लाइट. नाउ 14th क्वेश्चन भी पैरा है. सो नाउ 14th का फर्स्ट क्वेश्चन है बोला द एसिड प्रेजेंट इन अ स्टोमक. सो एसिड जो प्रेजेंट होता है स्टोमक में, सो इसका आंसर हो जाएगा ए किल द हाँ बैक्टीरिया दे में एंटर्स अलॉन्ग विद फूड. द प्रोसेस ऑफ टेकिंग फूड इन द बॉडी इज नोन एज द इंजेशन. नाउ थर्ड द मेडिसिन दैट डॉक्टर एडवाइज टू प्रिवेंट एडिशंस इज एंटीसिड. ओके एंटीसिड. नाउ 15th भी हमें कुछ ऐसे ही है पैराग्राफ टाइप का. सो फर्स्ट क्वेश्चन बोला है द ब्रांचेज ऑफ अ ट्री मूविंग टू एंड फ्रॉम मोशन इज एन एग्जाम्पल ऑफ पीरियोडिक मोशन. नाउ 1 meter इज इक्वल टू डैश मिलीमीटर. सो 1000 millimeter. नाउ लास्ट क्वेश्चन जो है आउट ऑफ द फॉलोइंग मेजरमेंट विच इज नॉट कंसाइडर्ड एज द स्टैंडर्ड यूनिट ऑफ लेंथ इज अ फुट स्टेप. सो यहीं पे हमारी पूरा क्लास 7th का साइंस का एनुअल एग्जाम्पल एनुअल पेपर सॉल्यूशन कंप्लीट हो चुका है. अगर आपको और ऐसी वीडियो चाहिए तो प्लीज़ मुझे कमेंट में बताइए और लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए. थैंक यू.